ट्रैक्टर फेज 4 का आगाज हो चुका है और उस पर एप्लीकेशनें भी जारी हैं। तो इसमें चंद इश्यूज आ रहे थे एप्लीकेशन करने के हवाले से। तो बहुत सारे लोग मुझे कॉलें कर रहे हैं और तरीकाकार पूछ रहे हैं कि क्या हमारी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हुई या नहीं हुई। तो इसमें आज हम जो इससे हवाले से इश्यूज आ रहे हैं उस पर बात कर रहे हैं कि एप्लीकेशन आप कैसे कन्फर्म कर सकते हैं कि अभी आपकी एप्लीकेशन हुई है या नहीं हुई। तो हमारी वीडियो को अकाउंट को लाइक फॉलो कर लें ताकि आने वाली वीडियोस भी आप तक पहुंचती रहे। तो सबसे पहले जब हम एप्लीकेशन करने के लिए अपना लिंक ओपन करते हैं, पोर्टल ओपन करते हैं, तो वहाँ एक साइन आ जाता है जहाँ हमने आईडी कार्ड नंबर, अपना फ़ोन नंबर और अपने जो जिस कंपनी का ट्रैक्टर लेना चाह रहे हैं उस कंपनी का जो मॉडल है वो सिलेक्ट करते हैं और उसके बाद अपना जो स्टेटस है वो सारा अपडेट करके अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं जैसे शनाख्ती कार्ड नंबर, फ़ोन नंबर, ये सारी चीज़ें जब ऐड कर लेते हैं तो उसके बाद जब क्लिक करते हैं सबमिट के लिए तो वहाँ लिखा हुआ आता है मोहतरम आपकी दरख्वास्तें जमा करवाने की मुकर्रा हद पूरी हो चुकी है, लिहाजा मजीद दरख्वास्त जमा नहीं करवा सकते। तो ये लिखा हुआ आ रहा है। ये बहुत सारे लोगों ने मुझे बताया और हम जब एप्लीकेशन कर रहे होते हैं तो हमारे साथ भी ये मसला आ रहा है। तो इसके जो अब इसको कंफर्म कैसे करेंगे कि हमारी एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है या नहीं हुई। तो इसके लिए एक तो बार बार उस को ट्राई करते रहें, तब भी हो जाता है कुछ। ये ट्राई करने के बाद 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, 4 दफ़ा, 5 दफ़ा ट्राई करने के बाद ये सबमिट हो जाती है। और सबमिट जब होता है तो उस पर OTP कोड आता है आपके नंबर पर और वो 6 डिजिट का जो OTP कोड है वो पुट अप करने से एक तो ये कंफर्मेशन हो जाती है। और दूसरी, अगर आप को समझ नहीं आई कि अभी हुआ या नहीं हुआ तो आप ये एक हेल्पलाइन नंबर नोट फरमा लें। इस हेल्पलाइन पे आप रब्ता करके अपनी कंफर्मेशन कर सकते हैं कि हमारी जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो गई है या नहीं हुई। या दीगर इसके अलावा भी आपको कोई इंफॉर्मेशन चाहिए हो ग्रीन ट्रैक्टर के हवाले से या अपनी एप्लीकेशन के हवाले से तो ये सारी मालूमात इस हेल्पलाइन से आपको मिल सकती है। तो ये जो नंबर है वो नोट फरमा लें, 08001700, ये हेल्पलाइन नंबर है। तो आप इस पे रब्ता करके अपनी एप्लीकेशन के हवाले से या इसके अलावा कोई आप इंफॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं या कंफर्मेशन करना चाह रहे हैं कि हमारी एप्लीकेशन जो है वो सही तरीके से सबमिट हो गई है या नहीं हुई। अगर आपकी एप्लीकेशन सबमिट होगी तो यहाँ से आपको कंफर्म करेंगे। जब आपने हेल्पलाइन नंबर मिलाना है तो आपके पास अपना ओरिजिनल आईडी कार्ड मौजूद होना चाहिए, क्योंकि चंद वो चीज़ें पूछती हैं जिसमें आपका आईडी कार्ड नंबर और दीगर जो इंफॉर्मेशन होती है वो लेते हैं, क्योंकि उससे आपको कंफर्म करना होता है कि ये जो एप्लीकेंट है वही बात कर रहा है या किस एप्लीकेशन के बारे में आप बात करना चाह रहे हैं। तो इसलिए ये इंफॉर्मेशन उनको चाहिए होती है। जब ये आप उसके बाद आपको वहाँ फ़ोन पे ही ऑनलाइन रख के ही ये डिटेल चेक करके आपको बता दी जाती है कि आपकी एप्लीकेशन हुई है या नहीं हुई। तो लिहाजा अगर आप एप्लीकेशन कर चुके हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ये चेक ज़रूर करें कि आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है या नहीं हुई। तो इसके अलावा अगर दीगर स्कीमों के बारे में आप इंफॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं तो हमारे ब्रांच भी विज़िट कर सकते हैं और हमारे व्हाट्सएप पे भी आप रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया।